नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे आयुर्वेदा उद्धार चैनल में हार्दिक स्वागत है। नमस्कार दोस्तों, आज हम वात विध्वंसन रस के बारे में चर्चा करेंगे। इस रसायन के सेवन से वात संबंधी होने वाले रोग, शूल, पेट दर्द, कफ से होने वाले रोग, गृहिणी, सन्निपात, मूढ़वात और सूतिका रोग तथा मंदाग्नि एवं गर्भाशय जन्य विकार आदि रोगों का नाश होता है। इस रसायन का प्रधान कार्य वात वाहिनी नाड़ियों पर होता है। प्रकोपित वात के कारण जब वात वाहिनी नाड़ियां दूषित हो, अनेक प्रकार के आक्षेप सहित वात रोगों को जैसे पक्षाघात, अपतंत्रक, अपतानक आदि व्याधियां तीव्र वेदना के साथ उत्पन्न कर देती हैं अथवा और भी किसी कारणवश वात वाहिनी नाड़ी दूषित होने पर शरीर के किसी भी भाग में सुई चुभोने के जैसा लगता है, वेदना होने लगती हो या शरीर में प्रकोपित वात के लक्षण दिखाई पड़ते हों, तो इन अवस्थाओं में वात विध्वंसन रस के उपयोग से बहुत शीघ्र सफलता मिलती है, क्योंकि यह रसायन प्रकोपित वात तथा वात जन्य किसी भी प्रकार के दर्द को शांत करने में विचित्र प्रभाव दिखलाता है। संधिवात यानी कि जोड़ों में दर्द होना तथा आम बात, जब रोगी दर्द के मारे बेचैन हो, सूजन हो, बिच्छू काटने की सी पीड़ा हो, तो ऐसे भयंकर रोग में संचित आम को दूर करने तथा भयंकर वेदना को नष्ट करने के लिए वात विध्वंसन रस का उपयोग करना अति हितकर है। इस रोग की यह श्रेष्ठ औषधि है। सिर दर्द में अचानक सिर में दर्द उत्पन्न होता हो, यह दर्द बहुत भयंकर होता है। मालूम पड़ता है कि सिर में कोई लोहे की कील ठोक रहा है। रोगी इस दर्द के मारे परेशान हो जाता है। रात्रि में यह दर्द विशेष बढ़ जाता है। दर्द झटके के साथ होता है। दर्द कुछ सेकंड के लिए कम हो जाता है, परंतु फिर उग्र रूप में होने लगता है। सिर की दाहिनी तरफ यह अधिक होता है। दर्द के मारे रोगी रोने चिल्लाने लगता है, कहीं चैन नहीं मिलता है। इसी तरह कभी कभी अचानक पांजर यानी पसली, कोष्ठ यानी कोठा तथा छाती में भयंकर वेदना होने लगती है। इसमें भी झटके के साथ दर्द होता है। रोगी को मालूम होता है कि कोई भाला या बर्छी आदि शस्त्र अंदर से घुसेड़ रहा है। इसमें भी रोगी पागल हो जाता है तथा रोने लगता है। इन दोनों अवस्थाओं में वात विध्वंसन रस के उपयोग से अपूर्व फायदा होता है। वात प्रकोप के कारण हृदय में दर्द, आक्षेप यानी झटके के साथ हो और दर्द छाती तथा पीठ की ओर बढ़ रहा हो, तो वात विध्वंसन रस का सेवन करावें। इसमें भी वात प्रकोप से तीव्र दर्द होता है। रोगी बेचैन हो जाता है, परंतु यदि दर्द की गति बाईं तरफ हो तथा पसीना भी ज्यादा आवे, तो ऐसी हालत में सिर्फ वात विध्वंसन रस न देकर पित्त शामक औषधियां, प्रवाल पिष्टी, मुक्ता पिष्टी आदि के साथ इसका प्रयोग करें, क्योंकि यह विध्वंसन रस पित्त शामक नहीं है। अतएव इसमें पित्त शमनार्थ प्रवाल तथा मुक्ता जैसी दवाओं का सम्मिश्रण आवश्यक हो जाता है। सन्निपात में प्रकोपित वात दोष रोगी अंट संट बोलने लगता है और बेचैन भी रहता है। सिर को एक जगह नहीं रखकर इधर उधर पटकता रहता है। चेहरा विशेष कर आंखों की पलकें कुछ भारी मालूम पड़े, जीभ काली और कांटेदार हो आदि लक्षण उत्पन्न होने पर वात दोषों का शमन करने के लिए वात विध्वंसन रस का सेवन करना चाहिए। बच्चा होने के बाद प्रसूता स्त्री में वात प्रधान लक्षण विशेष रूप से देखने में आते हैं। इसमें कभी कभी पेट में दर्द, सिर में दर्द तथा कोष्ठ में दर्द होने लगता है।
यह दर्द भी झटके के साथ होता है। प्रसूता के लिए यह दर्द बहुत भयंकर होता है, क्योंकि एक तो वैसे ही वो कमजोर रहती है, दूसरा इस दर्द में खाना पीना सब छूट जाता है, जिससे कमजोरी और बढ़ जाती है। ऐसी दशा में वात दोष को शांत करने के लिए वात विध्वंसन रस का उपयोग करना बहुत ही लाभकारी माना गया है। वात विध्वंसन रस शुद्ध पारा, शुद्ध गंधक, नाग भस्म, लौह भस्म, अबरक भस्म, ताम्र भस्म, पीपल, सुहागी की कील, काली मिर्ची, सौंठ, पारा गंधक की कजली के साथ त्रिकूट क्वाथ, त्रिफला क्वाथ, चीते का क्वाथ, शुद्ध बचनाक का चूर्ण, भांगरे का रस, चीते का क्वाथ, संबालू का रस, अकौए का दूध, आंवले का रस, अदरक का रस और नींबू के रस के मिश्रण से यह गोलियां बनाई जाती हैं। वात विध्वंसन रस की एक एक गोली सुबह शाम मांसाहारी क्वाथ में मधु मिलाकर या रोगानुसार अनपान के साथ देने से अत्यंत लाभ करता है। वात विध्वंसन रस खास तौर से श्री वैद्यनाथ आयुर्वेद भवन द्वारा बनाया जाता है, जो कि आप अपने नज़दीकी आयुर्वेदिक मेडिकल एवं ऑनलाइन माध्यम से मंगा सकते हैं। दोस्तों, अगर आप अन्य आयुर्वेदिक दवाइयों की जानकारी चाहते हैं तो कृपया आयुर्वेदिक उद्धार की प्लेलिस्ट को अवश्य देखें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों कृपया इसे लाइक करें और साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करें।